अरे दोस्तों देखो, हम गाड़ी ये रास्ते में बंद हो गई चलते चलते। ये रास्ता जा रहा है, देखो ये गाड़ी बंद हो गई रास्ते में चलते चलते। हम इसको इसका TPF ख़त्म हो गया था। यूरिया तो हमने डाल दिया है, देखो यूरिया तो हमने डाल दिया इसके अंदर। हम इसका क्योंकि गाड़ी में दिक्कत है, 14 ग्राम से ऊपर इसका सूट माल हो रहा है, तो हम इसको रीजनरेशन कर रहे हैं। इसी पे सवाल, अगर कभी गाड़ी बंद हो जाए आपकी, तो हम ये चीज़ दिखाना चाहते हैं भाई लोगों को कि भाई कभी भी हमसे संपर्क कर लें। ये यूरिया दिक्कत है, गाड़ी तो ओके स्टार्ट हो गई, बट क्या है इसका जो सूट मास है यूरिया की वजह से, यूरिया ख़त्म होने की वजह से तो सूट मास है इसका वेरी हाई हो गया था। ठीक है, तो हमने इसको रीजनरेशन में लगा रखा है और ये रीजनरेशन हो रही है इसकी। तो भी बताते हैं आप लोगों को कि रीजनरेशन होने के बाद ये गाड़ी ओके बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। कैमरे को क्या हो गया साढ़े को। हो गया, एक मिनट।